मौलाना, आपको मालूम मुरादाबाद में ईद की नमाज के दिन क्या हुआ था? कांग्रेस का चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश में 1989 क्या 87 का वाकया है। लोग ईदगाह को जा रहे नमाज पढ़ने के लिए, इतने मुसलमान पुलिस फायरिंग में मारे गए जितने जलियांवाला बाग में भी लोग नहीं मरे थे। मौलाना, आप मेरे को बोल रहे? नली का मैसेकर आसाम में वाजपेयी की तकरीर हुई, उसके बाद फसाद हुआ, कांग्रेस की हुकूमत थी, 2000 के 1000 के करीब मुसलमानों का कत्लेआम। आप मेरे को बोल रहे? एक एक चीज बोल के जा रहा हूं मौलाना।